बदलते मौसम ने लोगों की सेहत की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। सर्दी की धीरे धीरे विदाई और गर्मी की दस्तक के बीच दिन में तेज धूप और सुबह शाम की हल्की ठंड का सीधा असर शरीर पर पड़ रहा है। इसी सर्द गर्म के चलते खांसी, जुकाम, बुखार और वायरल संक्रमण के मामलों में तेजी से इजाफा हुआ है। हालात यह है कि एसएमएस अस्पताल सहित कांवटिया, सैटेलाइट, जयपुरिया और जेके लॉन अस्पतालों में मरीजों की लंबी कतारें देखने को मिल रही हैं। डॉक्टरों का कहना है कि मौसम परिवर्तन के दौरान शरीर को ढलने में समय लगता है, जिससे इम्यूनिटी कमजोर पड़ती है और लोग आसानी से बीमार हो जाते हैं। खासकर बच्चे और बुजुर्ग ज्यादा प्रभावित हो रहे हैं। चिकित्सकों ने लोगों को सावधानी बरतने की सलाह दी है। सुबह शाम हल्के गर्म कपड़े पहने, ठंडा और बाहर का खाना न ले और किसी भी लक्षण पर तुरंत डॉक्टरों से संपर्क करें।